तो क्या हाल चटोरो, वापस स्वागत है आपका। आज मेरे ऑफिस की थाली में ट्यूसडे स्पेशल में देखते हैं क्या था। तो मैं ये थाली ले लिया हूँ, कांटा चम्मच ले लेता हूँ, और सैलेड में आइटम रोज़ की तरह वही थी, तो मैं सैलेड उठा लेता हूँ। और आज ट्यूसडे स्पेशल में था पापड़ी, पापड़ी चाट मतलब। तो पापड़ी लेके मैंने बनाना चालू कर दिया। ये आलू लेने में मुझे बहुत मेहनत लगी, बल्कि भीड़ ज़्यादा हो गई थी, तो मुझे आलू छोड़ के दही उठाना पड़ा। दही भर लेता हूँ, उसके बाद मैं हरी हरी चटनी और लाल लाल चटनी दबा लेता हूँ इसमें। और ये वाह मस्त लग रही थी। उसके बाद थी आलू रायता। आलू रायता कौन खाएगा। फिर मैं ले लेता हूँ केला, और चावल में भर लेता हूँ थोड़ा सा। उसके बाद पीली पीली अरहर वाली दाल। दाल मस्त लग रही थी पूरी, और टेस्ट भी अच्छी थी। उसके बाद पनीर मखाना थी, मखाने तो इसमें दिखे नहीं, तो पनीर उठा लेता हूँ। और हमेशा की तरह मुझे पनीर उठाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो पनीर उठा लेता हूँ।